अली एक खूबसूरत गांव में रहता था। इसका एक प्यारा सा कुत्ता था टॉमी। हर सुबह अली और टॉमी खेतों में भागते और गांव की गलियों में खेलते। टॉमी हमेशा खुश रहता और अपनी दम हिलाता रहता था। दोनों की दोस्ती मिसाली थी। शाम को अली और टॉमी बाहर निकलते और गांव के खेतों में घूमते और गांव की खूबसूरती का खूब लुत्फ उठाते। एक दिन गांव में मेला लगा। अली और टॉमी भी जाने के लिए बेहद पुरजोश थे। टॉमी ने किसी को परेशान नहीं किया। वो बस अली के साथ हर जगह चुपचाप चलता रहा। वापसी पर दोनों बहुत थके हुए लेकिन खुश थे। शुक्रिया। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप